मैजिक पोटली आप अपने बच्चे को सुंघा सकते हैं। अगर आपके बच्चे को खांसी, जुकाम, नाक बंद हो रहा है और इसकी वजह से फीवरिश फील कर रहा है, तो ये मैजिक पोटली आप जरूर यूज कीजिए। चलिए देखते हैं इसको बनाएंगे कैसे। हमने एक छोटे से कॉटन क्लॉथ के ऊपर एक टुकड़ा कपूर का रखना है, थोड़ी सी हमने उसपे लौंग डालनी है और अजवाइन डाल के एक पोटली फॉर्म कर लेनी है। और बच्चे का जब भी नाक बंद हो, सिर दर्द हो, बच्चे को ये पोटली हमने सुंघा देनी है। और ये पोटली आप 1 साल से ऊपर के बच्चे को सुंघा सकते हैं और अगर बच्चा उससे छोटा है तो उसके पिलो के नीचे रख सकते हैं।